अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। सब नाल पहले अज सभी हमारी तरफों जुमा मुबारक। तकी सकने हो कि असां चिकन आंदे आ, चिकन लेग पीस चराना असां स्टीमर बनासा, स्टीम करसा ते आलू यूज़ करसा क्योंकि अस बेबी पोटैटो ਉਹ ਅਸਾਂ ਨਾ यूज़ करे ने। उसकी वजह ਇਹ है कि ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਸਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਹੀਂ जज्ब होना तो इन्हों अस कट्टिए बना सकते। इस बारे अस चाहते कि स्पाइसी बना तो तकी सकने हो। अस चिकन आंदे आ वॉश करसा, वॉश करने तो बाद नेक्स्ट तुसीं दसा। हुण अस चिकन साफ करने तकी सकने लैग पीस जेह्ड़े ना असां इन्हें वॉश करसा। वॉश करने तो पहले इन्हें की प्रॉपर तरीके नाल सफाई करसा क्योंकि इन्हें अंदर खून होना, नाले इन्हें ढक लासा क्योंकि जो अस मसाले इन्हें की डिप करसा तो अस चाहते हैं कि मसाले प्रॉपर इन्हें अंदर जान। इस बारे सब नाल पहले अस इन्हें साफ करी ना, साफ बाद नमक ते जरा लेमन जूस अस इस्तेमाल करसा पानिया च सेड़िए ताकि प्रॉपर खून सारा निकली जाए, प्रॉपर क्लीन हो जाए चिकन। इस तो बाद अस बाकी नेक्स्ट स्टैप करसा। अस चिकन साफ कर लगे हुए हैं क्योंकि छापे पर जो चिकन आंदे हैं ना वो प्रॉपर साफ नहीं करने, वो स्किन लाने, लेकिन स्किन लाने जेह्ड़े होने ना स्किन ने पीस होना रही जाने, बाद चर्बी शर्बी होनी है, बाकी इस तरह की चीज़ां होनी वो फिर प्रॉपर असीं क्लीन करनी पेनियां। तो हूँ तक ही सकने अस चिकन साफ करने लैग पीस तकी अस इसी टक लाने लगे हुए हैं। ये प्रॉपर तरीके नाल इसी टक लाई के तो फिर इस बाद वॉश करसा। माशाल्लाह तकी सकने हो कि हूँ अस चिकन साफ करी गए तो पानी बाय हुए लेमन जूस तकी सकने अस बही छोड़े चिकन इस बाद तकी सकने हो नमक पासा। हूँ अस नमक भी बही छोड़िया हुए इसी रेंदे सही से पानी है बिच। माशाल्लाह अस 1.5 किलो जो आलू ने पैकेट से वो कट्टिए रखी रहे तो हूँ अस इस पानी पासा तो नाल ही अस नमक पासा ताकि नमक जरा ना आलूओं के अंदर पूरा जरा जज्ब हो जाए। आलू अस कट्टिए वॉश करके रखी छोड़े। हूँ अस नमक पाई छोड़िया हो तो नाल ही अस नमक पाई के तो इन्नी थोड़ी देर तक रहते ताकि नमक इन्होंने अंदर प्रॉपर जज्ब हो जाए। इस बाद अस फिर इन्नी मसाले लासा। माशाल्लाह हूँ अस 1 घंटा चिकन सवेरे असी तो हूँ तक वॉश
करन लगे हुए हैं तो चिकन वाइट हो गया प्रॉपर, सारा खून निकल गया प्रॉपर, तकरीबन चिकन वाइट हो गया माशाल्लाह, नाइस लग रहे हैं। सब नालों पहले अस आलू मैरीनेट करसां ते इस ते तकी सकने हो असां सब नालों पहले असां बसार पाने अद्धी चम्मच आलू कट असां बसार पाई छड़े तकी सकने अद्धी चम्मच आलू कट असां चिली पाउडर पाई छड़े अद्धी चम्मच आलू कट हल्दी पाउडर पाई छड़े हुए, एक चम्मच असां नमक पाया हुए, थोड़ा जिंजर पाउडर तकी सकने हो पाई छड़े हुए, सूखा धनिया एक चम्मच असां इस्तेमाल करता, थोड़ी सारी जमैन भी असां पाई छोड़ी है। हुण असां लजीज़ाना तंदूरी मसाला एक चम्मच असां तंदूरी मसाला ही पाई छोड़े हुए, इस तो बाद कालियां मर्चां आधी चम्मच नाल घट इस्तेमाल करता, नाल ही असां रेड चिली फ्लेक आधी चम्मच नाल घट इस्तेमाल करता, हूँ लेमन जूस जरा ना एक चम्मच असां पाई छोड़ी, ग्रीक स्टाइल योगर्ट जी ने इस्तेमाल करसा 2 चमचा ये भी मसाले पाने, थोड़ा सारा जरा ना कुकिंग ऑयल असां इस्तेमाल करसा मसाला मिक्स करने थे, मसाला मिक्स करने माशाल्लाह असां मसाला तकरीबन तैयार हो गया, मैं मिक्स करी छोड़े मसाले विच तो हुण नहीं रहिंदे सा तां जे मसाला प्रॉपर इन्हां दे अंदर लिया जाए तो फिर कल असां इन्हें स्टीम करसां स्टीमर विच। चिकन भी असां वाश करके रखिया, पानी निचली गया तो हुण असां इसी भी मसाले लासां। सब नालों पहले असां बसार इस्तेमाल करसां, एक चम्मच असां मसाला नहीं पाई छोड़ी है, चिली पाउडर असां आधी चम्मच इस्तेमाल की है, हल्दी असां आधी चम्मच इस्तेमाल करसां, नाल ही असां नमक इस्तेमाल करसां एक चम्मच, तकरीबन एक चम्मच नाल ज़्यादा असां नमक इस्तेमाल करसां, आधी चम्मच नाल घट असां जिंजर पाउडर इस्तेमाल किया है, नाल ही असां जमैन आधी चम्मच इस्तेमाल करसां, इस बाद सूखा धनिया पाउडर इस चम्मच असां इस्तेमाल करसां, कालियां मर्चां पिट्ठियां आधी चम्मच नाल घट असां इस्तेमाल करसां, दलियां मर्चां जिहड़ियां ओह आधी चम्मच इस्तेमाल करसां, नाल ही असां तंदूरी मसाला इस तो बाद एक चम्मच असां इस्तेमाल करसां लजीज़ाना, बाद नींबू का जूस इस्तेमाल करसां, आधी चम्मच नाल घट असां गर्म मसाला इस्तेमाल करसां। हुण असां चिकन हॉट एंड स्पाइसी पाउडर नहीं होना वो भी इस्तेमाल करसां 1 चम्मच। हुण असां मसाले मिक्स करने ते एंड पर योगर्ट इस्तेमाल करसां, तो इस बाद कुकिंग ऑयल जरा ना वो भी थोड़ा इस्तेमाल करसां, थोड़ा सा हम कुकिंग ऑयल जरा असां पाई छड़िया मसाले विच तो इस बाद मसाला मिक्स करसां। माशाल्लाह मसाला मिक्स करके असां तैयार करी छड़िया तो हुण असां चिकन जरा ना वो मसाले विच मिक्स करसां। माशाल्लाह चिकन असां मसाले मिक्स करी छोड़िया हुआ, असां चिकन तकी सकना प्रॉपर तैयार होया हुआ, हुण असां इसी रखी छोड़सां ताकि मसाले पूरे इस अंदर ले जान, तो कल असां इसी इंशाल्लाह स्टीम करसां तो फिर तुसें व्यू करासां। असां सैपरेट मिक्स किते चिकन असां सैपरेट मिक्स किया हुआ, लेकिन असां फ्रिज की जगह को नहीं जिसकी वजह नाल असां आलू भी हुण
चिकन विच मिक्स करी छोड़सा बाद विच असां खाली इन्हें स्टीम करसा। माशाल्लाह हुन असां चिकन स्टीम करसा। स्टीम ते हंडी आंदी सी ताकि फर्स्ट टाइम यूज़ करसा। फर्स्ट टाइम यूज़ करने से ज़रूरी है कि इसे एक बार वॉश करना चाहिए ना, क्योंकि इसके अंदर मेटल ने फिशिस या कोई ऐसी चीज़ होती है जो फूड डेट नहीं है और पे नहीं है बाद तूर शुरू होनी है या इस बार मैं अच्छे से एक बार वॉश करना पीना है। गोरे भी इसलिए इफेक्ट कोई चीज़ इस्तेमाल करने से पहले फर्स्ट टाइम एक बार वॉश कर लें और सारे किलो अंडी पहले वॉश कर लेना। माशाल्लाह असां अंडी वॉश करके रखी छोड़ी स्टीम से रखी सकने हो। तो चिकन भी असां बाहर कढ़े फ्रिज विचों ते नाल केटल का पानी असां गर्म किया हुए। सब नाल पहले असां गर्म पानी पासा केटल अंडी विच अग असां तेज़ रखसा 20 मिनट जरा पहले असां अग तेज़ रखसा ताकि सही प्रॉपर पानी गर्म हो जाए। माशाल्लाह तकी सकने 1.5 असां पानी केटल ना बाई छड़े अंडी विच ते हुण ये छोड़ना को देसा। इस तो बाद फिर असां चिकन जरा चिकन आलू जरे ना ये असां स्टीम पे रखा। अग असां बाली भी है लॉन्ड्री चलन लगी हुई है तो लॉन्ड्री ने तक पीछे बहुत बनने लगे है। माशाल्लाह हुण असां चिकन अपना जरा ना मसाले लाई के रखे असी बाई छुड़े अंडी विच नाल ही आलू जरे अस मसाले लाई के रखे असां रातें ने ते ओह असां अंडी बाई छुड़े तकरीबन 5:30 होए ने सैचरडे है तो मैं चलो अज घर फूड बनाने नाल तुसां की रिव्यू कराने। Because I don't want in my क्या बनानी bodies. केड़ी बोटी कोई उसी ने ना उसी ना भूख लगी है सही हम I hope the bodies will taste nice. चटनी बना लगी है नहीं करनी चटनी तो चलो जाओ पर टीम तक ना No. अगर टाइम लगती ना चिकन No, I want to see you. और मैं नहीं बच्चे रखी है चीज़ां लोग टाइम लगती ना But I want to see. माशाल्लाह नाइस बनी है चटनी है उन योगर्ट भी जैसा बहुत लगे हुए तभी माशाल्लाह। माशाल्लाह चटनी असानी तैयार हो गई है तो हुण असां मिंट जी है ना रेडीमेड वो विच बसां ते नाल ही मिक्स करी दोस्तों। नाइस बनी है चटनी माशाल्लाह। माशाल्लाह हुण असां सलाद बनाने आ। सलाद ते असां प्याज कट्टिया हुआ प्याज कट्टी के वाश कीता हुआ ते नाल असां नमक लाई छड़िया प्याज। मौसम नाइसली अब बारिश थी तो हूँ थोड़ा मौसम ठीक होया धुप चली गया हूँ असां सैचरडे 5 होए तो असां खाना जरा तैयार करी लिया। हूँ ढक्कना असां दही छड़िया हूँ रेंदे असां तकरीबन असां इसी 1 घंटा पहले 20 मिनट जरा ना असां तेज अगी रखसा ताकि पानी गर्म हो जाए प्रॉपर स्टीम बनी जाए फिर असां 40 मिनट एक्स्ट्रा रखा स्लो अगी पर तकरीबन 1 घंटा असां अंडी की स्टीम बनाई छड़िया था। इस बाद जरा स्टीम होती है चिकन तैयार होती है फिर तकी असां व्यू करसा। माशाल्लाह असां चिकन रोस्ट होने लगे है इतनी देर असां चटनी बना सा तकी तक असां चटनी दे सारी चीज़ां पाइयां हुण असां चटनी बना सा।
माशाल्लाह प्याजा ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਨਿਚੜੀ ਗਿਆ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਹੀ ਸੀ ਮਿੰਟ ਲਸਣ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਸ ਮਿੰਟ ਪਈ ਚੁੜੀ ਹੈ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਂ ਮਿਕਸ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਮਿੰਟ ਪੂਰੇ ਪਿਆਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੈ माशाल्लाह क्यूकम्बर असां कटण लगे हुए हैं लेटस असां कटे आंदे रेडीमेड तकी से माशाल्लाह सलाद असना तैयार हुई है माशाल्लाह नाइस बनता है माशाल्लाह असना चिकन स्टीम रोस्ट तैयार हुई है हम तो व्यू तुसी कराने माशाल्लाह नाइस बनता है तकरीबन असना 1.5 घंटा लगी है ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਰਸਤੇ ਰਾਂ ਜੀ ਕੱਢਣੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿਦਾਂ ਟ੍ਰੇ ਜਵਾਨ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ ਨਾਲ ਆਲੂ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਈਸ ਸੋਹਣੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੈ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ताकि स्टीम रोस्ट तैयार हुई है माशाल्लाह नाला आलू वाइसा भी तैयार हुई है तो हम सब टेस्ट कर सकते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बुलाल दो रहते बिस्मिल्लाह यो माशाल्लाह हम टेस्ट करने हैं तकने किए थे मौज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाखों माशाल्लाह तक चिकन प्रॉपर गले हैं नाइस प्रॉपर मसाले लगे हैं माशाल्लाह वेरी नाइस बनता है बिस्मिल्लाह मजा आई गया प्लीज लाल किया जब बनता पुत्र very nice. It's so soft, the boti. It's not too burnt. स्पाइसी है Yeah. बेसन पुत्र Yeah. और चेक करें पुत्र Now we're gonna try the potatoes. The potatoes are very nice. There's a little butter on it. That makes it a bit crispy. बेसन पुत्र ये जो बनते हैं हाँ चिमरो Good. It's too spicy. लाइक कितने कोनी I did. It's too nice. बिस्मिल्लाह पड़ी है सलाद खाने पुत्र सलाद खासी No. माशाल्लाह तक ये प्रॉपर नाइस सलाद भी कटे हैं बाकी सोचता तक ही सकनी है अगर ऐसा नहीं वीडियो प्लीज पसंद है लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो अल्लाह हाफिज़